Hi friends, so I am today going to be uploading a video which contains more vocabulary. Guys, I want to stress a lot on vocabulary, because the more you know, the more you will be able to easily translate the dialogues in your examination. So please do not ignore the vocabulary. Make sure that you know as many words as possible. Also, make sure that you are revising these words a lot. Okay. The way I actually prepared for my exam was that I would do some 4 to 5 dialogues every day, and then in the day, like around in the morning, I would get up at around 5:30, and I would first do 3 to 4 dialogues, and then I would go about with my normal work and all, and then later in the day I would just sit and keep listening to the vocabulary videos. Just switch it on in YouTube and just put on the volume, and you can go around doing your work, and then you can just keep listening to those words, so that they are you are able to hear them, and then you are able to keep it in your memory for a longer period of time. Yeah. So that is the only way, guys. So a lot of vocabulary and a lot of practice with dialogues. That is how you can just pass NATI. Make sure you are practicing a lot of dialogues, so that will give you better skills at note taking. Yeah. I'll be making a different video, a complete video which is dedicated to note taking skills. So in that video, I'll explain that how you can go about note taking, and how can you make it more easier for you to grab a lot of information from a sample dialogue or something. Yeah. So guys, this video for today is about certain words that I came across in some of the videos, which are mostly repeated a lot. Okay. So without further ado, let's begin. Okay, so the first word is musibat or samasya. It is translated as a problem. Okay, asuvidha is inconvenience. So usually you get confused, and sometimes you might translate asuvidha as problem, but that's not the case. You have to be very clear that asuvidha is inconvenience. Okay, kursi ki pasand, seat preference. So many a times when I was doing these dialogues, there was this dialogue about a flight attendant asking about seat preference to a customer. So in such cases, they will say, "What is your seat preference? So आपकी पसंदीदा कुर्सी कौन सी होगी, या आपको कहाँ पे बैठना है, एंड ऑल दैट." सो इन दैट केस यू कैन से कुर्सी की पसंद. ओके. तुरंत, राइट अवे, और स्ट्रेट अवे. ओके. संख्या या क्रमांक, नंबर. खाद्य प्रमाण पत्र. ओके. सो आई केम अक्रॉस अ डायलॉग इन विच दे वेर ट्राइंग टू रिक्रूट अ शेफ, एंड दे आस्क इफ यू हैव अ फूड सर्टिफिकेट और नॉट. सो फूड सर्टिफिकेट इज ट्रांसलेटेड एज खाद्य प्रमाण पत्र. फूड इज खाद्य, एंड सर्टिफिकेट इज ट्रांसलेटेड एज प्रमाण पत्र. ओके. दिशा निर्देश, गाइडलाइंस. पाठ्यक्रम के दौरान, दैट इज ड्यूरिंग माई कोर्स और ड्यूरिंग द कोर्स. ओके. पाठ्यक्रम इज कोर्स. स्वास्थ्य एवं सुरक्षा दिशा निर्देश, दैट इज हेल्थ एंड सेफ्टी गाइडलाइन. हाल ही में, रिसेंटली. ओके. रिसेंटली के हिस्से, पार्ट ऑफ. ओके. इसके हिस्से हैं. ओके. दिस इज अ पार्ट ऑफ दिस थिंग. ओके. अवगत, अवेयर. क्या आप इस बात से अवगत हैं? आर यू अवेयर ऑफ दिस? प्रत्यक्ष रूप से और सीधे सीधे. ओके. देन यू कैन ट्रांसलेट दैट एज डायरेक्टली. ओके. प्रत्यक्ष रूप से. ओके. यू कैन ऑल्सो से दैट. ओके. डायरेक्टली और प्रैक्टिकली, प्रत्यक्ष रूप से या सीधे सीधे. ओके. अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्टली. कार्य अनुभव की अवधि, कार्य अनुभव की अवधि, दैट इज पीरियड ऑफ वर्क एक्सपीरियंस. ओके. और वर्क एक्सपीरियंस पीरियड. ओके. कार्य अनुभव, दैट इज वर्क एक्सपीरियंस की अवधि, पीरियड. ओके. अस्पष्ट, अनक्लियर. कार्य अनुभव, लाइक आई सेड बिफोर, वर्क एक्सपीरियंस. ओके. स्पष्ट करें, टू क्लैरिफाई. बेशक, दैट इज ऑफ कोर्स. ओके. ऑफ कोर्स आई विल डू दिस, बेशक मैं ये चीज करूंगा. ओके. भोजनालय, रेस्टोरेंट, और अ होटल वेर यू गो एंड ईट. या परिवार के भोजनालय, दैट इज फैमिली रेस्टोरेंट. ओके. परिवार के भोजनालय. बावर्ची, शेफ फॉर अ कुक. ओके. बावर्ची इज शेफ फॉर अ कुक.
या फिर तुम आप इसको दूसरी तरीके से भी बोल सकते हैं खानसामा, ओके। भूमिका रोल वृद्ध व्यक्ति ओल्ड और एज्ड इंडिविजुअल, ओके वृद्ध व्यक्ति, ओके वृद्ध व्यक्ति। काम का माहौल वर्क एनवायरनमेंट, वृद्धाश्रम ओल्ड एज होम, ओके जहाँ पे वृद्ध लोग रहते हैं उनके उनको बोलते हैं वृद्धाश्रम, ओके। हालांकि इवन दो आई डिड दिस आई डिड नॉट आई वॉज नॉट एबल टू गेट दैट समथिंग लाइक दैट, हालांकि मैंने ये किया फिर भी मुझे वो नहीं मिला, ओके। संचार कम्युनिकेशन समन्वय कोऑर्डिनेट, ओके। निवासी रेसिडेंस, ओके जैसे आप बोलते हैं यहाँ के निवासियों का ये प्रत्येक विशेषता है या फिर समथिंग लाइक दैट। सालों की संख्या दैट इज नंबर ऑफ ईयर्स, ओके। मिलनसार और कृपालु दैट इज अप्रोचेबल एंड काइंड, कृपालु इज काइंड अप्रोचेबल मिलनसार, ओके। सिर्फ अंग्रेजी में बात करते हैं दैट इज ओनली स्पीक इंग्लिश, ओके सिर्फ अंग्रेजी में बात करते हैं, इंग्लिश इज अंग्रेजी, ओके। सो द नेक्स्ट वर्ड इज निरीक्षण इंस्पेक्शन, अवैध दैट इज अनपेड, ओके वेतन वेजेस और सैलरी, ओके अवैध दैट इज अनपेड, वेतनीय अवेतनीय, ओके देन वेतन इज वेजेस एंड सैलरी। पर्यवेक्षण दैट इज सुपरविजन, ओके परामर्श सेवा कंसल्टिंग सर्विस परामर्श कंसल्ट। अधिकरण ट्रिब्यूनल, ओके अधिकरण इज अ ट्रिब्यूनल। वकील बैरिस्टर और सॉलिसिटर, सो यूजुअली इन ऑस्ट्रेलिया दे विल यूज द वर्ड सॉलिसिटर इंस्टेड ऑफ लॉयर, ओके बट इट इज द सेम थिंग। सम्मेलन कन्वेंशन और कॉन्फ्रेंस, ओके सभा एज एन असेंबली, ओके सभा इज एन असेंबली और अ गैदरिंग। सत्र इज सेशन, ओके समारोह मतलब फंक्शन और अ सेरेमनी। उत्सव या त्योहार को हम बोलेंगे फेस्टिवल, ठीक है। सामुदायिक सेवा आदेश कम्युनिटी सर्विस ऑर्डर, सामुदायिक सेवा आदेश। परिवीक्षा अधिकारी प्रोबेशन ऑफिसर, ओके प्रोबेशन ऑफिसर इज परिवीक्षा अधिकारी, प्रोबेशन इज परिवीक्षा, ओके। इसके अतिरिक्त अपार्ट फ्रॉम दिस और एडिशनली, ओके द नेक्स्ट वन अन्य प्रमाण दैट इज अदर एविडेंस, ओके अदर एविडेंस और प्रूफ अन्य प्रमाण। स्वेच्छा विलिंगली, ओके अनिच्छा अनिच्छा से अनविलिंगली और रिलेक्टेंटली, ओके गिरफ्तार इज अरेस्ट और एप्रीहेंड, ओके अरेस्ट और एप्रीहेंड इज गिरफ्तार। दावा करना टू क्लेम, ओके विदेशी छात्र बीमा दैट विदेशी ओवरसीज छात्र स्टूडेंट, ओके बीमा इज इंश्योरेंस, सो विदेशी छात्र बीमा इज ओवरसीज स्टूडेंट वीजा स्टूडेंट सॉरी इंश्योरेंस। किश्त इज इंस्टॉलमेंट और ओके सो किश्त इज इंस्टॉलमेंट, इफ यू वांट टू से प्रीमियम यू कैन यूज द वर्ड बीमा किश्त, ओके बीमा किश्त इज प्रीमियम एंड किश्त इज इंस्टॉलमेंट, ओके। निंदा इज कॉन्डेमनेशन, ओके निंदा इज कॉन्डेमनेशन। गिर जाना या डेप्रिशिएट, ओके सो इन इन द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और द रियल इस्टेट इंडस्ट्री वी से दैट इस मकान की जो मूल्य है इस मकान का जो मूल्य है वो गिर गया है, ओके सो गिर जाना इज डिप्रिशिएट, ओके। पछताना टू रिग्रेट, ओके नामित करना या नामजद करना नॉमिनेट, ठीक है। नियुक्त दैट इज अपॉइंट, ओके नियोजित एम्प्लॉयड, ओके नियोजित करना एम्प्लॉयड, ओके नियोजित या एम्प्लॉयड। नियोजन करता एम्प्लॉयर, ओके जो आपको नियोजित करता है, ठीक है। मुख्य स्रोत दैट इज मेन सोर्सेस, ओके उत्तेजित एक्साइटेड। भड़काने दैट इज टू प्रवोक, ओके भड़काना या भड़काने या प्रवोक। सूजन इज अ स्वेलिंग और एन इन्फ्लेमेशन, ओके सो इन्फ्लेमेशन को भी हम सूजन बोलते हैं, जैसे आप कभी डायलॉग्स में आपने सुना होगा कि नरम हड्डी में सूजन हो गई है तो द कार्टिलेज इज इन्फ्लेम्ड, ओके देर हैज बीन एन इन्फ्लेमेशन इन द कार्टिलेज समथिंग लाइक दैट, ओके। सो
सो इन्फ्लेमेशन को भी हम सूजन ही बोलेंगे, ठीक है. सो गाइज, दिस वॉज द नेक्स्ट लिस्ट ऑफ वोकैबुलरी वर्ड्स. आई होप यू आर फाइंडिंग दिस यूजफुल, एंड आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट, एंड आई विल बी बैक सून विद अनदर वीडियो. थैंक्स गाइज, प्लीज डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कॉमेंट ऑन दिस वीडियो. लीव योर फीडबैक सो दैट आई कैन इम्प्रूव एंड प्रोवाइड यू मोर इंटरेस्टिंग कंटेंट दैट विल हेल्प एवरी वन. ओके, थैंक्स गाइज, बाय बाय.